हेलो एवरीवन, वेलकम टू लाइव डाटा रिकवरी। देखिए हमारे पास भुवनेश्वर ओडिशा से कस्टमर ड्राइव भेजे, उनका प्रॉब्लम था, ड्राइव में डिटेक्शन नहीं था, साउंड आ रहा है। देन हम लोग इसको हैदराबाद ऑफिस पे लाइव डाटा रिकवरी में हम लोग रिसीव करें। रिसीव करने के बाद इसको क्लीन रूम लैब में ओपन करें। ओपन करने के बाद देखिए इस पर टॉप लेटर पे फुल डस्ट था एंड इसके हेड्स पूरे डैमेज थे। तो देखिए हम लोग हेड्स डैमेज था तो इसका सेम डोनर हम लोग देखे, कस्टमर से अप्रूवल लिए, हम लोग स्क्रैचेस नहीं बोल के अप्रूवल लेने के बाद इसका सेम डोनर से हम लोग हेड रिप्लेसमेंट करें। हेड रिप्लेसमेंट करने के बाद देखिए इसका प्रोसेस रहता है रिकवरी का। अगर आपको कभी ऐसा प्रॉब्लम आया है, अगर आपका ड्राइव में डिटेक्शन नहीं है, अगर आपका डेटा डिलीट हो गया, फॉर्मेट हो गया, अगर आपका ड्राइव डेड कंडीशन में, अगर आपके ड्राइव में डिटेक्शन नहीं आ रहा, कुछ साउंड आ रहा, आप लोग लाइव डाटा रिकवरी विजिट करिए। हमारे पास 25 ईयर्स प्लस एक्सपीरियंस इंजीनियर से वो लोग डायग्नोस करके बताएंगे। तो देखिए हम लोग हेड रिप्लेसमेंट करने के बाद ड्राइव को पैक कर देके, ड्राइव को पैक करने के बाद देखिए इसका पूरा सॉफ्टवेयर पे ला के ट्रांसलेटर फॉर्म में रिपेयर करके रिकवरी प्रोसेस स्टार्ट कर दिया।